Hello everybody and most welcome to Class Apart, which is your favorite channel. I hope ki aap log sab is channel par enjoy kar rahe hain. I hope ki the experience that this channel is giving you has been marvelous till date and will continue to be marvelous. To kaise hai bachcho, kya haal chaal hai sabka? To well, kuch hi dino pehle the first video got premiered and I hope you all enjoyed it. Mujhe comments mein zarur likhkar batana because this is a premiere video, it's not a live video. To mujhe comments mein zarur likhkar batana that how was the experience and how did you find it. So it'll kind of, you know, motivate me and it'll also give me a feedback as to kya aisi cheeze hain which I can improve and what is it that you guys love so that I can continue doing it further. Aur aisa kya hai jo aap log chahte hain ki मुझे इसमें और इनकल्केट करना चाहिए सो आई कैन डू दैट. सो डेफिनेटली बच्चों मुझे वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो पे कमेंट ज़रूर करना, मुझे ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा. सो बच्चों फिलहाल के लिए मोस्ट वेलकम टू अन अकेडमी क्लास अपार्ट एंड लेट्स एस योर स्कूल विद अन अकेडमी प्लस सब्सक्रिप्शन. ठीक है जी. सो यूज़ माई कोड SOS10 when you buy your subscription so that you get flat 10% discount on your purchase. Okay, so here it is guys, most welcome to my session. I'm your English educator, my name is Sonam Sudhan and I am here to teach you guys class 7th ki English. Theek hai, to abhi tak hum log jo hain class 7th ki jo CBSE NCERT की टेक्स्ट बुक है हनीकूम, उसको हम पढ़ रहे हैं. तो आज हम जो है इसकी पोम करने वाले हैं, इस बुक की पोम करने वाले हैं दी शेड. ठीक है जी. चलिए लेट्स गो है. सो बिफोर आई गो है गाइज, आप लोगों ने मुझे अन अकेडमी क्लास 6 पे देखा ही होगा, तो आई वॉन्ट टू रिक्वेस्ट यू ऑल. वैसे तो जो इसका लिंक है अन अकेडमी क्लास 6 के टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, या फिर अन अकेडमी क्लास 7th या अन अकेडमी क्लास 6 to 8, सब का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है. यू गाइज कैन जॉइन योर रिस्पेक्टिव क्लास का ग्रुप सो दैट यू गाइज डोंट मिस आउट एनी लेटेस्ट अपडेट विच हैपन्स टू बी देयर. Then before I go ahead, let me introduce you to this amazing scheme of which is called as Bugs Bounty, जहाँ पर you guys get to you know report. अगर आपको किसी भी educator का content inappropriate लगता है तो आप इसको report कर सकते हैं. इसका भी link description box में है. Then guys, another very very important information for you all, which is ask a doubt. Well, what is ask a doubt? Ask a doubt एक ऐसा feature है which is brought to you by Unacademy, that also बिल्कुल free, जहाँ पे you get to ask unlimited doubts पूरे दिन में कभी भी, और बिल्कुल free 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 है. चाहे आपके पास subscription है या नहीं है, आप ये feature बिल्कुल मुफ्त में use कर सकते हैं. तो आपको जो है जवाब में मिलेगा हाई क्वालिटी वीडियो सॉल्यूशंस इन इंग्लिश एंड हिंदी. तो इंग्लिश और हिंदी में आपकी जो आपको सॉल्यूशंस मिलेंगे, ठीक है. फिर आप जो है आपको जो सॉल्यूशंस है वो बहुत इंस्टेंटली मिल जाएंगे. उसी टाइम में आपको यू विल गेट योर सॉल्यूशंस एंड यू विल आल्सो गेट असिस्टेंस टू योर होमवर्क. सो घर बैठे बैठे इतना सब कुछ मिल रहा है, वो भी मुफ्त में, तो और क्या चाहिए. तो डेफिनेटली गो अहेड एंड यूज दिस फीचर. सो मैं आपको बता भी देती हूँ बच्चों आपको ये फीचर यूज कैसे करना है. You have to go ahead and click on this, you know, आपकी जो Unacademy app है जो आपने download कर रखी होगी, उसमें आप login करिए, register कर लीजिए अपने number से, login करिए, और वहाँ पर आपको एक you know option दिखेगा ask a doubt का. ask a doubt पे आप click करिए, फिर आप अपने doubt की एक photo click करिए. photo click करने के बाद में आप उस photo को crop करिए. crop करने के बाद में आप subject match करिए कि आपको वो question किस subject का है, और उसके बाद में आप वो question जो है भेज दीजिए. And within no time, you will get a response. चलो बच्चों, this is the poem, the shed, जो हम आज पढ़ने वाले हैं. बहुत ही cute सी, interesting सी poem है, ठीक है. हम लोग आज इस poem को पढ़ने वाले हैं. ये जो poem है एक छोटे से shed को describe करते हुए, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एक you know घर के outhouse type में एक shed बना हुआ है जिसको describe करते हुए cute सी poem है. So it is something which probably you all can relate to, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम लोग भी कई ऐसी जगहों को देखते हैं, कई ऐसी buildings को देखते हैं जो ऐसे you know जहाँ पे जो untouched होती हैं, तो कई बार हमें उनको देख कर लगता है कि शायद यार ये कोई हॉन्टेड बिल्डिंग है, क्या यहाँ पे कोई भूत भूत रहता है क्या. सो ऐसी टाइप की फीलिंग आती है.
सो वैसा ही कुछ आपको जो है यहाँ पे दी शेड में आपको वैसे ही कुछ टाइप की फीलिंग आएगी, मतलब जब आप ये पोम पढ़ेंगे, ठीक है। क्योंकि ऐसे थॉट्स कई बारी छोटे होते हुए हमारे दिमाग से क्रॉस करते कि अरे यार ये जो बिल्डिंग इतनी देर से खाली पड़ी है, कहीं इसमें कोई भूत भूत तो नहीं रहता। सो ऐसी टाइप की आपको फीलिंग आएगी। सो यू नो दिस इज वॉट एग्जैक्टली दैट यू गोना रीड इन दिस पोम टूडे, ठीक है। तो आई थिंक वी ऑल कैन रिलेट टू दिस। सो विदाउट फर्दर अडू लेट्स गो अहेड एंड रीड दिस पोम। चलिए लेट मी रीड इट आउट फॉर यू एंड यू ऑल कैन साइमल्टेनियसली गो थ्रू इट विद मी। There's a shed at the bottom of our garden with a spider's web hanging across the door. So बहुत ही कॉमन सी चीज़ है जो यूजुअली पुरानी बिल्डिंग्स होती हैं, जैसे जिनको आप खंडर टाइप का कहते हो, वहाँ पे यूजुअली स्पाइडर वेब्स तो लगे ही रहते हैं ना। सो देयर इज अ शेड एट द बॉटम ऑफ आवर गार्डन। तो हमारा जो गार्डन है, पोएट इज ट्राइंग टू से, हमारा जो गार्डन है उसके बॉटम में एक छोटा सा शेड बना हुआ, यूजुअली होता है ना घर के साइड में एक छोटा सा शेड टाइप का बना होता है। सो देयर इज अ शेड एट द बॉटम ऑफ आवर गार्डन वेयर अ स्पाइडर्स वेब स्पाइडर्स वेब हैंगिंग अक्रॉस विद अ स्पाइडर्स वेब हैंगिंग अक्रॉस द डोर। तो उसके जो डोर है उसके पास में एक स्पाइडर का वेब लटका हुआ है, ठीक है। द हिंजेस आर रस्टी एंड क्रीक इन द विंड। हिंजेस क्या होते हैं, वो जो जॉइंट्स होते हैं ना जिन पे डोर में जो लगे रहते हैं, जिनसे डोर खुलता और बंद होता है ऐसे करके, उनको हिंजेस कहा जाता है। तो द पोएट इज सेइंग द हिंजेस आर रस्टी, हिंजेस पे रस्ट लगा हुआ है, एंड क्रीक, क्रीक का मतलब क्या होता है, साउंड करना। तो जब कोई चीज़ बहुत पुरानी हो जाती है तो जब आप उसको ज़रा भी खोलो बंद करो तो उसमें से आवाज़ आती है ना, दैट्स कॉल्ड एज क्रीकिंग। द हिंजेस आर रस्टी एंड क्रीक इन द विंड। तो पोएट इज सेइंग कि जो हिंजेस हैं वो जो यानी कि जो उसके जॉइंट्स हैं जहाँ से वो दरवाज़ा बंद होता है, उनमें रस्ट लग चुका है, एंड वो विंड जैसे ही हवा चलती है तो वो आवाज़ करते हैं। When I am in bed, I lie and listen. तो जब भी मैं अपने बेड में होता हूँ या होती हूँ तो मैं लेट कर उसको सुनती हूँ या सुनता हूँ, ठीक है। I'll open the door one day. तो द पोएट इज सेइंग कि मैं डेफिनेटली एक दिन, आता है ना यही थॉट आता है अपने दिमाग में, अरे यार वहाँ से आवाज़ आ रही है, पक्का एक दिन मैं उसको जरूर, अंदर से डर लग रहा होता है लेकिन वो एक्साइटमेंट होती है कि अरे चलो एक दिन तो पक्का इसको खोल कर चेक करना है कि अंदर है क्या। सो बस वही चीज़ यहाँ पे बोली हुई है, वही चीज़ एक्सप्रेस की हुई है पोएट ने कि बट आई विल डेफिनेटली ओपन द डोर वन डे, एक दिन तो मैं पक्का दरवाजा खोल कर देखूंगा, देखूंगी कि अंदर क्या है। तो आई थिंक वी ऑल कैन रिलेट टू दिस फीलिंग। इवन आई कैन से कि भाई जब मैं छोटी थी तो मेरे भी दिमाग में से थॉट्स आते थे, अरे वहाँ पर क्या, कई बार तो मुझे ऐसा लगता था बेड के नीचे कोई भूत भूत घुसा हुआ है। सो दिस यूज टू बी अ वेरी वेरी कॉमन थॉट इन माई माइंड। मुझे जब मैं यूजली बेड से नीचे उतरती हूँ ना तो मुझे लगता था कि अरे मैं पाँव नीचे रखूंगी शायद बेड के नीचे कोई भूत है जो मुझे ऐसे मेरे पाँव पकड़ लेगा। तो वैसे ही टाइप की फीलिंग यहाँ पे द पोएट हैज़ ट्राइड टू एक्सप्रेस। आई होप बच्चों दिस इज कम्प्लीटली क्लियर टू यू ऑल। सो इफ इट इज क्लियर गिव मी अ थम्स अप एंड लेट्स गो अहेड। चलो, देयर इज अ डस्टी ओल्ड विंडो अराउंड द साइड विद थ्री क्रैक्ड पेन्स ऑफ ग्लास। सो अब क्या डिस्क्रिप्शन दी हुई है, शेड की डिस्क्रिप्शन ये दी हुई है कि जो शेड है उसके साइड में, उसके अराउंड में, ठीक है, उसके आगे पीछे जो है तीन विंडोज हैं। सो देयर इज अ डस्टी विंडो अराउंड द साइड विद थ्री क्रैक्ड पेन्स ऑफ ग्लास। तो पेन्स ऑफ ग्लास मीन्स ग्लास के पीसेस, टूटे हुए ग्लास के पीसेस। सो जो शेड है उसके आगे पीछे जो है एक ओल्ड सी विंडो है जहाँ पे टूटे हुए ग्लासेस हैं। बहुत कॉमन डिस्क्रिप्शन ऐसी डिस्क्रिप्शन होती है। ऑफन आई थिंक देयर इज समथिंग समवन स्टेयरिंग एट मी। ऐसा ही लगता है, जैसे मैंने आपको बताया मुझे भी लगता था बेड के नीचे कोई तो भूत है जो मुझे लगता है मैं जैसे नीचे उतरूंगी मुझे पकड़ लेगा। सो वैसे ही जो पोएट है वो बता रहे हैं कि उनको ऐसा लगता है कि एज अ किड ही और शी थिंक्स कि इसके नीचे कोई तो डेफिनेटली कोई तो अंदर है जो उनको स्टेयर कर रहा है, ठीक है। और पक्का ईच टाइम दैट आई पास, यानी कि हर बारी जब मैं यहाँ से निकलता हूँ या निकलती हूँ तो मुझे लगता है कि कोई तो मुझे स्टेयर कर रहा है। आई पीप थ्रू दैट विंडो वन डे, एक दिन तो मैं उस विंडो में ज़रूर घुस के देखूंगा, देखूंगी कि अंदर क्या है, पक्का मैं एक दिन चेकआउट करूंगी। सो वही सेम फीलिंग जो हम सबके भी दिमाग, मेरे को भी लगता है किसी दिन तो मैं बेड के नीचे ज़रूर देखूंगी कि नीचे है कौन, ठीक है। माई ब्रदर सेज देयर इज अ घोस्ट इन द शेड हू हाइड्स अंडर द रॉटन फ्लोर बोर्ड्स। सो
द बॉय इज सेइंग मेरा भाई जो है वो कहता है कि इसके यहाँ पे ना घोस्ट रहता है, शेड में एक भूत रहता है जो कि बेसिकली रॉटन क्या होता है, सड़ा हुआ, समथिंग दैट इज कम्प्लीटली रस्टेड, दैट इज कम्प्लीटली वेस्टेड, उसको बोलते हैं रॉटन. सो समथिंग दैट इज, तो कहते हैं कि जो फ्लोर बोर्ड्स हैं, रॉटन फ्लोर बोर्ड्स के नीचे कोई तो घोस्ट रहता है. एंड इफ आई एवर डेयर टू सेट फुट इनसाइड, ही'ल जंप आउट एंड चॉप ऑफ माई हेड. वही चीज जो मुझे भी लगता था कि किसी दिन बेड के नीचे से ना कोई तो भूत मुझे पक्का पकड़ लेगा. सो वही चीज द पॉइंट इज ट्राइंग टू एक्सप्रेस, कि हर बच्चे के दिमाग में ये डरी हुई सी फीलिंग आती है कि यार कुछ तो अंदर है भूत भूत जो कि मुझे पकड़ लेगा. ठीक है, सो माई ब्रदर सेज देयर इज अ घोस्ट इन द शेड हु हाइड्स अंडर द रॉटन फ्लोर बोर्ड्स. तो उसका जो ब्रदर है वो कहते हैं कि भाई यहाँ पे जो शेड है, शेड के अंदर कोई तो एक घोस्ट रहता है, भूत रहता है. घोस्ट क्या होता है, भूत. भूत रहता है जो कि सड़े हुए फ्लोर बोर्ड्स के नीचे है, और किसी दिन तो मुझे लगता है कि वो मेरा सिर जरूर काट लेगा. ही'ल जंप आउट, किसी दिन तो वो बाहर निकलेगा और मेरा सिर जरूर काट लेगा. बट आई विल टेक अ पीप वन डे. But the poet is saying, I will definitely, एक दिन तो मैं पक्का एक पीप आउट करके चेक करूंगा कि वहां पे है क्या. ठीक है, आई नो देर इजंट रियली अ घोस्ट. मुझे पता है वहां पे सच्ची में कोई घोस्ट वोस्ट नहीं, तो ऐसे डराने की बातें हैं. मुझे पता है वहां पे कोई घोस्ट वोस्ट नहीं है. माई ब्रदर टेल्स अ लाई टू कीप द शेड फॉर हिज डेन. सो बेसिकली जो मेरा भाई है, मुझे पता है वो झूठ बोलता है मुझसे, क्योंकि उसको पूरा का पूरा शेड है ना खुद के लिए रखना है. उसको खुद की वहाँ पे एक डेन बनानी है, खुद का वहाँ पे खेलना है, खुद का वहाँ पे इंजॉय करना है. दैट्स वाई ही ट्राइज टू मेक अ फूल आउट ऑफ मी. ठीक है, सो अगेन बड़ी कॉमन, जैसे कि बच्चों की फाइट्स होती हैं, बहुत ही कॉमन. दीज आर कॉमन थॉट्स विच क्रॉस आर माइंड, राइट. ओके, देयर इजंट एनीवन स्टेयरिंग और मेकिंग स्ट्रेंज नॉइजेस, एंड द स्पाइडर हैज बीन gone from his web since I don't even know when. Yani ke now the poet is saying ki mujhe pata hai ki andar koi bhi nahi hai. There isn't anyone. Koi bhi andar nahi hai jo aise strange ajeeb ajeeb se noises kar raha hai. Nobody is there inside making any strange noises. And the spider web, aur jo spider hai, you know, the spider has been gone from his web since I don't know even when. Yani ki mujhe pata bhi nahi hai jo spider hai wo kab se apne web se chala gaya hua hai. ठीक है, आई एम गोइंग टू द शेड वन डे सून. एक दिन तो मैं पक्का इस शेड में जाऊंगा या जाऊंगी, बट नॉट जस्ट येट, बट अभी नहीं, बट मैं पक्का एक दिन जाऊंगा या जाऊंगी इस शेड में. सो वही चीज़ है, जैसे मुझे भी लगता था एक दिन तो मैं पक्का बेड के नीचे देखूंगी कौन सा भूत है, बट ऑफकोर्स वो दिन कभी आया नहीं क्योंकि हमेशा डर लग रहा होता था. तो वही सिमिलर फीलिंग है विच द पोएट इज ट्राइंग टू एक्सप्रेस हियर, कि यू नो एक दिन तो पक्का मैं जो है मैं चेकआउट करूँगा या चेकआउट करूँगी कि कौन है वहाँ पर जो ऐसी मतलब मुझे पता है वहाँ पे अंदर कोई नहीं है, मेरा भाई मुझे डराता है, अंदर कोई भूत वूत नहीं है, बट मैं एक दिन तो पक्का देखूँगी. सो बेसिकली द पोएट इज ट्राइंग टू एक्सप्रेस मल्टीपल फीलिंग्स जो एक बच्चे के दिमाग में आती है. इट्स अ फीलिंग ऑफ एडवेंचर, चेकआउट भी करना है अंदर क्या है, देन इट्स अ फीलिंग ऑफ यू नो थोड़ा सा डर भी लगता है कि क्या पता अंदर कुछ है, देन इट्स अ फीलिंग ऑफ क्यूरियोसिटी अरे यहाँ पे बाहर क्या है, देन इट्स अ फीलिंग ऑफ क्वेश्चनिंग वॉन्डर कि भाई अच्छा ऐसा सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है. सो इट्स लाइक मल्टीपल फीलिंग्स जो एक बच्चे के दिमाग में आती हैं, वही एक पोएट ने, वही इस पोएट ने एक्सप्रेस करने की कोशिश की. सो आई होप बच्चों, छोटी सी क्यूट सी पोम है इस शेड के बारे में. आई होप इट इज एब्सोल्यूटली क्लियर टू यू, क्रिस्टल क्लियर टू यू. डेफिनेटली लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन, आई विल बी वेटिंग टू सी योर कॉमेंट्स. थैंक यू सो मच बच्चों. बिफोर आई लीव आई वॉन्ट टू कीप यू इन्फॉर्म्ड अबाउट सर्टन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स. फर्स्ट अमंग्स व्हिच इज बच्चों अनअकैडमी की प्लस सब्सक्रिप्शन के फीचर्स, वो मैं थोड़े से आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ. द फर्स्ट थिंग इज आपको घर बैठे बैठे सीखने का मौका मिलता है, देन आपके पास अनलिमिटेड एक्सेस है सभी कोर्सेज का, देन आपको टॉप एजुकेटर्स जो हैं वो पढ़ाएंगे, देन आपकी रेगुलर डाउट सॉल्विंग सेशंस होंगी, आपकी जो है पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा, आपकी मेंटरशिप एंड गाइडेंस है, स्टडी मटेरियल एंड PDF आपको मिलेगा, देन यू हैव प्रैक्टिस टेस्ट, यू हैव लाइव टेस्ट सीरीज एंड यू हैव बैच कोर्सेज. सो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं. आई होप दैट यू ऑल विल बाय योर प्लस सब्सक्रिप्शन वेरी वेरी सून. अगर नहीं खरीदी है जल्दी से खरीद लीजिए यूजिंग माई कोड SOS10. तो मैं आपको थोड़ी सी बच्चों इसकी प्राइसिंग एक्सप्लेन कर देती हूँ. वैसे तो आपको अनअकैडमी ऐप से समझ आ जाएगी, बट मैं आपको थोड़ी सी एक्सप्लेन कर देती हूँ.
24 months, he had 25,000, 18 months, 20,000, 15 months, 18,000, 12 months, 15,000. So, ye jo price hai, iske upar aapko milega flat 10% discount using my code SOS10. Aur aap per month basis par bhi pay kar sakte hain. Then, bacho, let me explain you the features of Iconic subscription. So, Iconic subscription ke kya kya features hain? You have a personal mentor, you have a live doubt solution session, you have a weekly report card, then you have a parents connect, aapko ek study planner diya jayega, aapko sabhi benefits hain Unacademy ki plus subscription ki. So, of course, Iconic mein, it has way more benefits than your plus subscription. Now, of course, let me explain you the pricing of plus Iconic subscription. 24 months ki hai, yani ki 2 saal 48,000, 18 months ki 25,000, 15 months ki 32,000. Toh is tarike se iski alag-alag depending upon the month iski pricing hai. If you haven't bought it as yet, jaldi se use my code and go ahead and buy your subscription. Theek hai? Again, yahan par bhi aap per month basis par pay kar sakte hain. देन बच्चों बहुत सारी फ्री चीज़ें होती हैं आपके Unacademy ऐप में जिनको आप एक्सेस कर सकते हो. उनमें एक चीज़ है क्विज ज्वाइन करना. तो आप लोग जो हैं बिल्कुल फ्री हमें आप लोग क्विज जो हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं. लेकिन डोंट फॉरगेट कि वो क्विज ज्वाइन करने से पहले आपको एक कोड, आपसे एक कोड मांगा जाएगा और वो कोड जो आपको यूज़ करना है वो है SPSO10. सो यूज़ दिस कोड एंड ज्वाइन द क्विज एब्सोल्युटली फ्री. ठीक है, जो आपका क्विज का बटन है वो आपको Unacademy ऐप की होम पेज में बॉटम पे दिखेगा. ठीक है, सो क्लिक ऑन वहाँ पे टेस्ट करके एक लेबल होगा, उस पर क्लिक करिए. वहाँ पे ज्वाइन क्विज का ऑप्शन आएगा, उसको ज्वाइन करिए. वेट फॉर द एजुकेटर टू होस्ट, वेट फॉर द एजुकेटर और द होस्ट टू होस्ट द क्विज एंड देन यू कैन ज्वाइन इट. Okay, bachcho, leaving you all with this thought of downloading the Unacademy app and buying the subscription using my code SOS10. Thank you so much. Take care of yourself. Bye.